नमस्कार मित्रों, बहुत दिन बाद आज नया ब्लॉग शूट कर रहा हूँ क्योंकि इतना मर गया क्या? मरा नहीं है साला। हम लोग जा रहे हैं आज बिलासपुर से अंबिकापुर के बाद हम जाएंगे अपने गांव पसिया। और सुबह के 6:30 बजे आसपास हम लोग निकले थे। रास्ता बहुत शानदार ज़बरदस्त है, तो फिर इतना कुछ इशू नहीं हुआ। अभी हम अंबिकापुर से लगभग 100 किलोमीटर दूर पे हैं। मेरे साथ हैं प्रकाश कुमार भारती और गुलशन कुमार भारती। हेलो। ये किसी हम नदी के पास आ गए हैं, पता नहीं कौन सी नदी है। I'll Google it and get you all know। बट पानी बहुत शानदार दिख रहा है, एकदम साफ सुंदर स्वच्छ। साला वो हेलमेट है ना, कोई वहाँ पे हम लोग हेलमेट छोड़ के आए हैं, कोई पकड़ के निकल ना जाए। अबे वहाँ तक जाना है ना अपन को, तो साले बाबा बेयर गिल बन जा रहे हैं भाई हम लोग। अबे देख यार आराम से, माँ का भरोसा, माँ का भरोसा बोल हम आपको आगे आना पड़ेगा, हम आपको आगे आने के बाद ही हग वग ना दिया हो कोई। अरे साला हग ही दिया, हट। देख के लग रहा है गाइस ये कली का है। देखिए गाइस, ऐसे आगना मना है, ऐसा बोल ताजा माल। अच्छा माल ठंड से सिकुड़ जाएगा भाई, जितना नहीं सिकुड़ा है वो भी सिकुड़ जाएगा। क्लियर देखा ना, मतलब मजा आ गया। पानी मस्त है, एकदम साफ चकाचक, अच्छा लग रहा है। ग्रीन थोड़ा ग्रीन दिख रहा है लेकिन साफ है ना, एस्थेटिक लग रहा है, एस्थेटिक लग रहा है। ले वीडियो बना दे। मेरा गाल भी थोड़ा पोको लग रहा है ना। ये है आज का दूसरा लोकेशन, केंदाई वाटरफॉल। और यहाँ पे मैं जब बचपन में था, बाबा जमाने में आया था जब कच्छे भी नहीं पहनने जानता था तब। और उस समय भाई मेरे को इतना बड़ा लगा था ना, इससे बड़ा नायग्रा वाटरफॉल भी फेल है इसके सामने। ऐसा कपल के साथ आया अभी भी, बच्चों के साथ आए हम अभी, मेरे बच्चे। गाइस यहाँ देख सकते हैं आप, किसी ने दूध खुला छोड़ दिया है। धार छोड़ रहा है। यहाँ का इकोसिस्टम तो कदम कदम पर चेंज हो जा रहा है। कभी जंगल, कभी बारिश, कभी पानी, कभी सूखा। हम लोग साक्षात दर्शन कर रहे हैं केंदाई वाटरफॉल। यस। अरे लेकिन अच्छा यार, मतलब मैजिकल, लेकिन अच्छा है यार। अरे इतना पास, वो देख, वो वहाँ पर है ना, हाँ वहाँ पर थोड़ा ना जो उसका शावर आएगा ना, हाँ, तो उसमें एकदम बेस्ट एक्सपीरियंस होता है। चलो चल शूट करना बाबा। उसमें ऐसे कर रही हूँ, बहाने कर रही से- हूँ। ओ भाई, अरे वाला गिरना वहाँ- नहीं रहा बाबा। अरे वहाँ खड़े रहते हैं यार, वो वाला है ना, क्यों भीड़ वाला, ऐसा अच्छा वाला अच्छा, है ना, वो वो वाला लड़के लोग जहाँ पे है ना वहाँ पर। आ
गाना बजा दिया तो वो मुंडी हिला दिया। तेरा तो ऐसे वाला हो गया यही है ना रास्ता। अरे मुंह में आ रहा है भाई, चलो चलो, हवारा आ रहा है, चलो चलो चलो। अब थोड़ा नज़दीक आ गए हम लोग। अब पता चल रहा है पानी मुंह पे। क्या बोल रहा है? हाँ हाँ, स्क्रीन बंद हो जाता तो भी चलता। Let me show you. Hey! देखिए गाइस, उतर तो गए नाचते गाते, लेकिन अभी चढ़ने में लग जा रही है हमारी 100-150 सीढ़ी थी, उसी को ही चढ़ने में। हाँ फ्रेंड, मजाक बना दिया फिटनेस का। खत्म हो गया क्या पूरा पानी? तो बोले नहीं, साले वो बॉटल पकड़े, उसको भी आधा पकड़े। लग रहा है भागने के लिए वो रखा भाई बनो, पानी तो पूरा भर लेता। वो ना उस बॉटल से आधा पानी अपन कल रात को पी चुके थे, उसी बॉटल को पकड़ करके ले आया। तो गाइस, हम लोग यहाँ से जा रहे हैं वापस। ये हमारी सवारी, ये तीसरी। अबे अबे वो पहले उसको बैग। बहुत भूख लग रहा है। चलो आपको यहाँ पर पूरा ये देखो गाइस, हम खा रहे हैं आलू गुंडा। ये तो पूरा एकदम लहसुन वो नहीं, बिना छीले वाला चटनी। ये अच्छा लग रहा है भाई खा कर। ये चटनी है। ये अच्छा लग रहा है, जो भी है ये अच्छा है, अच्छा लग रहा है। छोले, चटनी, आलू गुंडा। आज है दूसरा दिन हमारे ट्रिप का, और अभी हम लोग जा रहे हैं मेन पार्ट जाने के लिए, पिकनिक के लिए पहले सामान खरीद रहे हैं। प्रकाश भारती मेरा साथ दे रहे हैं इसमें, और ये सारे लोग बाज़ार में खड़े हैं हम। हाँ भैया, हेड कुक है भाई तू ही। सारा सामान खरीद लिए हैं, अब हम चलेंगे पिकनिक। 1 घंटा वैसे भी लेट चल रहे हैं। अब तक हमको पहुंच जाना था, खाना बनाना शुरू कर देना था, घूमना शुरू कर देना था, और हम लोग अभी भी सीतापुर में। हाँ, पानी पेटी यहीं से लेते हैं ना। ये भाई रहेर की खेती और सरसों दा साग। ए अति सुंदर। वो रही हमारी बाइक और हमारे दोस्त।
टाइगर पॉइंट। मैं भी पहली बार आ रहा हूँ, हालांकि मेरा घर यहाँ से सिर्फ 40 किलोमीटर है, बट स्टिल कभी मैं आया ही नहीं। देखते हैं क्या है टाइगर पॉइंट में। भाई उतर जा रहे हैं चढ़ने में, हालत बैंड हो जाएगी। तो उतना वो नहीं लग रहा है, थकावट नहीं उतनी है। प्रकाश यहाँ भाई, यहाँ का एयर इतना फ्रेश है ना, तो थोड़ा मेरा बहुत सही लग रहा है। ऑक्सीजन की मात्रा बहुत है, बहुत ज़्यादा है। नो पॉल्यूशन, पॉल्यूशन फ्री जोन है पूरा। नहीं पॉल्यूशन तो है, कचरा कूटा, लेकिन एयर पॉल्यूशन नहीं है। ये तो अपना दूसरा झरना हो गया है। झरना ही घूम रहे हैं भाई। ये है इस ट्रिप का दूसरा झरना, टाइगर वाटरफॉल। भाई पानी की सख्त कमी है यहाँ पे, यहाँ तो मग लेके आना पड़ेगा। मग लेके आना पड़ेगा। कोई डूबना चाहेगा तो भी नहीं डूब पाएगा भाई, लेकिन ऊंचाई तो है। चेक करेगा भाई। हाफत चढ़ रहा है भाई ये तो। फाइनली चलो, करेक्ट एकदम 12 बज गया है। ठीक है, सांस, सबकी सांस फूल गई है, हवा निकल गई है, और फिर बहुत सारे पॉइंट्स हैं यहाँ, तो एक दिन में कवर करना मुश्किल है, बट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उनको क्या हमारे कवर करेंगे। हो सकते हैं, इनकी हरकतें देख करके तो ऐसा लग रहा है, लगता है कि ये बिल्कुल हो सकते हैं। एक ऐसी गाड़ी खरीदूंगा यार, मैंने पटाऊंगा फिर उसी में, घूमा गया ना क्या। तो पूरा गर्मी लग गया, 3-3 4-4 कपड़े पहन के आया हूँ मैं। अब साला थर्मल है, शर्ट है, एक क्या कहता हूँ उसको, जो भी है गर्म वुलन क्लॉथ वो भी है, उससे राइडिंग जैकेट भी है। बट अभी तो इतना गर्मी लग रहा है कि भाई टी शर्ट से भी काम चल जाता, शाम को वापस गर्मी लगती है। चलें? ये है यहाँ का बुद्धिस्ट मोनास्ट्री। जब 1959 में चाइना ने तब तिब्बत पर कब्ज़ा किया, और वहाँ के जो 14th दलाई लामा हैं, जो अभी दलाई लामा है, वो जब हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में जान बचाते हुए भाग करके आए, प्रोसिक्यूशन से बचने के लिए जब यहाँ इंडिया में आए, तो उन्हीं में से कुछ लोग मेन पार्ट, छत्तीसगढ़ के मेन पार्ट में भी आकर के बस गए। और ये अभी यहाँ पे एक तिब्बतियन मंदिर है।
अभी हम जा रहे हैं जलजला वाटरफॉल, दलदली जिसको दलदली वाटरफॉल भी कहते हैं। वाटरफॉल नहीं है, दलदली ही है ना, जगह का नाम ही दलदली है। ये है दलदली के एंट्रेंस। ये है, यहाँ से दलदली की ओर प्रवेश कर रहे हैं। एक घंटा बाइक चलाने के बाद और 2-3 जगह चेंज करने के बाद ये जगह फाइनल हुआ है। नहीं लगेगा मस्त बना बने। ये भी ठीक है, छोड़ो यार। हाँ बस ये अच्छा है, पेड़ वेड़ है ना ऐसे ही मिलेगा यहाँ पे। यहाँ मत कूद यार, ऐसे करो। मुर्गी छिलाई कटाई चल रहा चमड़ा है। उखड़ जा रहा है ना इसका, जलेगा वाला है। ठीक है ठीक है। आग तो एकदम पानी नहीं सेक्सी पीना बना नहीं दिया। उसको। 3 देसी मुर्गा। चल जाएगा ला। देसी मुर्गा तो ये वाला तो सही, वो दिख रहा है। अच्छा मांस है इसमें लग रहा है, यही होगा 2 किलो वाला। देसी तो वाले और एक देसी मुर्गा है। अरे हम तो ये मोर दिख रहा था उसको उठा लेते हैं। मोर कहाँ दिखा भाई? मोर ही था ना वो, मोरनी था, मोरनी। हाँ, मैं देखा ही नहीं है। उसका पंख वंख नहीं था तो हम भी पहचान नहीं पाए। भाई लोग बताया तो पता चला मोर है वो भी। मुर्गों के साथ ही घूम रहा है वो। मुर्गा है कि मोर है बोला गया। मुर्गा भी था साथ में। हम लोग जा रहे हैं चावल दाल सब्जी धोने। अरे वो कुछ एक्स्ट्रा सब्जी बनाना है था क्या? क्या सब्जी था वो? भाजी था, मूली था, बनाना है मूली। बनाना, हाँ बना लेंगे ना। सलाद के लिए लाए थे। सलाद ले ला तो भाजी भाजी का अरे बना कोई लेते है क्या वेज वाला? ना कोई नहीं है। हाँ तो बनाना तो चिकन ही रखते हैं इसी में ध्यान देते हैं, वन साइड और अच्छा है। उसको भले वो कर देंगे, क्या बोलते हैं उसको, सलाद काट देंगे कांदा का। चिकन का ही सलाद बनाएंगे। चलो तंदूर बनाते हैं। कहाँ भाई, पानी कहाँ है यहाँ पे? अच्छा ये है क्या? ओके, दिस इज द वाटर इज द। मैं तो वीडियोग्राफर हूँ भाई। वाटर तो क्लीन लग रहा है। साफ है भाई, साफ है, नहाने थोड़ी नहा सकते हैं। यही बगल में
क्या मस्त भाई ये तो। अच्छा लग रहा ना। पानी और ये हरियाली देख के अभी तो। देख वहाँ झरना भी है, देखा उसको झरने को। हाँ देखा ना। लेकिन अपन नीचे नहीं जा सकते ऐसे। कहाँ पे वहाँ पे यहीं दो भाई, यहीं दो साफ पानी है, सेम वाटर। देखो भाई बहुत मेहनत कर रहा है प्रकाश भारती, मैं भी गुलशन भारती। मैं भी जो भी खाना अच्छा बनेगा उसको क्रेडिट मिलेगा। खाना अच्छा बनेगा तो इनको क्रेडिट मिलेगा, और नहीं बनेगा तो भी गाली भी इनको मिलेगा। धोए नहीं थे तुम लोग, अच्छे से बोले। अच्छा से धोए नहीं थे साले तुम लोग, टेस्ट खराब कर दिए बोलेंगे। जल भी जाएगा तो भी। वीडियो बना भाई, इसका हेल्प कर रही है। कर ले। देखो गाइस, मैं भी हेल्प कर रहा हूँ ताकि लोग ना बोले कि फोकट में खाने आ गए। फोकट का खाना है। यहाँ पे पिकनिक पूरा फुल माहौल पे चल रहा है। इंडियन आइडल 2 मरता था एक ऐसी वो लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था, एक ऐसी जिसे मैं प्यार करता था, जीता जिसके लिए मरता था, ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था, ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था। आइए आपको मैं सब्जी दिखाता हूँ, सब्जी कैसे बना। सब्जी कैसा है जी? हल्दी नहीं है, हल्दी नहीं है। बिना हल्दी का बनाएंगे। बिना हल्दी डालो जल्दी होगा, बाद में बन सकता। ये चिकन है, चखना। हल्दी कैसे भूल गए बे? नहीं दिया बे, बोला था उसको। खड़ा मसाला भी नहीं है, खाने लग बन जाएगा ना। हाँ? गरम मसाला नहीं है, सब्जी मसाला नहीं है, हल्दी नहीं है। गरम मसाला और हल्दी है। चिकन मसाला है। चलेगा जो है डालो भाई। अच्छा अच्छा। हेलो हेलो हेलो। हमारे बीच एक बहुत ही जाने माने सिंगर अभी उपस्थित हैं, तो आपकी सिर्फ आपकी पेशकश पर जाने माने सिंगर प्रकाश भारती की ओर से एक शानदार प्रस्तुति। तालियां। तालियां देखिए गाने से। हाँ अच्छा। हसीना से यूं मुलाकात वाह वाह वाह। हो गई, एक अजनबी हसीना से यूं मुलाकात हो गई, फिर क्या हुआ ये ना पूछो, क्यों ऐसी बात हो गई। सरसों तेल का अलग ही मजा है। आ जाओ मेरी छोरी। सिगरेट पूरा ही खत्म है ना, इसमें जलाइए कम हाँ दे। ये तो होता ही है। इसके लिए क्षमा चाहूँगा। अभी गाना है। अब करना। चलो ये कैंडिड है विदाउट एनी। बम निकल, बम। चांद से पर्दा कीजिए, चांद से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न
चुरा न ले चेहरे का नूर, ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हजूर, ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हजूर। चांद से पर्दा कीजिए, ये अब सब्जी बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उसमें भी सब्जी है बट उसमें लेग एंड हेड है। ये है प्रॉपर मीट। छत्तीसगढ़ के मैन पाट शिमला आपको कैसा लगा, इस बारे में आपको एक बार वितरण कर दीजिए। देखिए, मैं ना यहाँ पहली बार आया हूँ। हमेशा अंबिकापुर में मैं आसपास में ही रहा हूँ, रामानुजगंज में रहा हूँ, इधर वाड्रफ नगर में रहा हूँ, लेकिन यहाँ आने का कभी सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ। तो यहाँ आके मैं इतना अच्छा एक बार सबको ताली बजा देंगे। और आप लोग का इतना अच्छा मैनेजमेंट, आपने खातिरदारी का मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। हमारे लिए ताली बजाएं। हमारे थोड़े से कमी भी से आपको नहीं, कुछ हो गया तो थोड़ा माफ कीजिएगा। साथ ही साथ गुलशन भैया जी को भी थोड़ा गुलशन जी, आप कुछ कहेंगे? अपना इंट्रोडक्शन के साथ में अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे थोड़ा। मैं दूसरी बार आ रहा हूँ और खासकर अभी अपने दोस्तों के साथ आ रहा हूँ तो काफ़ी मज़ा आया। ठंड में तो बहुत फट गई लेकिन खाना पीना सब, मतलब ये एक्सपीरियंस एकदम एक्सट्रीम हो गया, जो और अभी आगे लाइफ में लगता नहीं कभी एक्सपीरियंस होगा। और साथ में से फ्रेंडली दोस्त मिले, ठीक है, और बाइक रेड करके जो आए नज़ारों को मज़ा लेते हुए, और साथ में खाना में बहुत मतलब मज़ा आ गया, एकदम भूलेंगे नहीं ज़िंदगी भर। और ठंड तो बहुत है ही। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। दो शब्द नवनीतिका से भी सुनना चाहते हैं, क्योंकि उसने फर्स्ट टाइम में हमारा मैट पाट का पूरा जिगर रखा उसने। अरे वर्टिकल कहाँ दिख रहा है क्या? चलिए पप्पू जी स्टार्ट करिए। मैं सबसे ऑन करिए, ऑन करिए। सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद देना चाहूँगा। ये जो कार्यक्रम था, हमारा जो पिकनिक था, लॉन्डे ग्रुप का पिकनिक, इसको सफल बनाने में आप सब्जी का योगदान है। और मैं चिकन लौटो का हमारा कोई योगदान नहीं है। योगदान है, सभी का भी योगदान है, क्योंकि सब्जी के बिना अधूरा रह जाता है। और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, धन्यवाद नहीं, मतलब मुझे अच्छा लगा कि गुलशन और प्रकाश भी हमारे साथ आए, तो उनके लिए भी एक नया एक्सपीरियंस था। और मुझे भी अच्छा लगा कि मैं हमारे जो जगह है उसको इनसे इंट्रोड्यूस कर पाया, अपने दोस्तों से उनको मिलवा पाया। भाई पकड़ा, कौन पकड़ा? बस मैं इतना ही अभी मेरा इससे ज्यादा बोलूंगा तो आंसू आ जाएंगे। हेलो, इससे ज्यादा बोलूंगा तो यस यशवंत जी, आप थोड़ा फरमाइश कीजिए। तो नोहित भाई बोल दिए हैं कि सब्जी का कमी तो नहीं था, लेकिन हल्दी का कमी रह गया था। वो बड़ी खोज पड़ताल के बाद हल्दी मिला है। हल्दी नहीं ढूंढ पा। बक्सला ब्रदर की तरफ से। तो हमारे बीच में असलम जी भी आए, वो बड़ी बेखबरी के साथ में बोल रहे थे मैं शायरी बोलना चाहता हूँ। एक बार उससे भी सुनना चाहते हैं कि वो शायरी बोलते हो। लीजिए असलम भाई। असलम जी, ना पैसा लगता है ना कौड़ी लगता है, वाह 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 वाह। ना पैसा लगता है ना कौड़ी लगता है, एक बार जरा मुस्कुरा के तो देखिए। आगे कुछ बोलोगे? अरे वाह।
माफी चाहते हैं थोड़ा सा, तो 5 लाइन भूल गए थे। फिर से बोल देंगे, याद कर कोई बात लीजिए, नहीं। याद कर लीजिए दोबारा कुछ लाइनें भूल गए हैं, इसलिए दोबारा बोलना नहीं चाहते। चाहते हैं भाई, चाहते हैं, कैसे कर रहे हैं? पाट आने से ठंडी चौड़ी लगती है। जी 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 बोलिए, गांठ चौड़ी हो जाती है। पाट आने से ठंडी चौड़ी लगती है। बोलो, चौड़ी लगती है। ऐसा लगती है ना, कौड़ी लगती है। मैन पाट आने से ठंडी चौड़ी लगती है। बोलो, हेलो उल्टा है लेकिन याद आ गया। हाँ बोलिए बोलिए बोलिए। लाल लाल साड़ी में भूल जा रहा हूँ। लाल साड़ी में तुम बवाल लगती हो, वाह वाह, एम्बुलेंस नजर आती हो। मगर लाल लाल साड़ी में तुम बवाल लगती हो, माँ कसम एम्बुलेंस नजर आती हो। वाह, मुझे तो घायल कर जाती हो। माँ कसम एम्बुलेंस तो मरीज को ले जाता है, तुम तो मुझे घायल कर जाती हो। भावनाएं समझे भाई, भावनाएं समझे। अरे मुला तो फसाए ले रे